क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे सोलर सिस्टम के जितने भी प्लैनेट्स हैं उनकी आवाज कैसी होगी? इस वीडियो में आप इन प्लैनेट्स की रियल रिकॉर्डेड साउंड को सुनोगे जो नासा और बाकी स्पेस एजेंसीज ने अपने स्पेस मिशंस के दौरान कैप्चर किया था। और सच बताऊं तो कुछ साउंड्स इतने अलग हैं कि इन पर यकीन करना मुश्किल हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर इस वीडियो में कुछ नया सीखा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। शुरू करते हैं सूरज के सबसे नजदीक के प्लैनेट मर्क्यूरी से। मर्क्यूरी सूरज के सबसे करीब का प्लैनेट है। 2018 में यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने बेपी कोलंबो नाम का मिशन भेजा था जो स्पेशली मर्क्यूरी को एक्सप्लोर करने गया था। उस स्पेसक्राफ्ट ने जो आवाज रिकॉर्ड की वो कुछ ऐसी है। वीनस। मार्च 1982 में सोवियत यूनियन ने वेनेरा 13 नाम का स्पेसक्राफ्ट भेजा था। यह पहला स्पेसक्राफ्ट था जिसने वीनस की सरफेस पर लैंड किया और वहां की रियल साउंड को रिकॉर्ड किया। और अभी आप जो आवाज सुनने वाले हो वो वीनस प्लैनेट की है। अर्थ की भी साउंड स्पेस से कैप्चर की गई है। मतलब हमारी धरती भी एक तरह की फ्रीक्वेंसी छोड़ती है जो काफी इंटरेस्टिंग है। और अभी आप जो आवाज सुनने वाले हो वो अर्थ की है। मार्स। फरवरी 2021 में नासा का परसिविरेंस रोवर मार्स की सरफेस पर लैंड किया था और उसमें लगे माइक ने वहां की हवा, सरफेस की हलचल सब कुछ रिकॉर्ड किया था। और अभी आप जो आवाज सुनने वाले हो वो मंगल ग्रह की है। जुपिटर। जूनो स्पेसक्राफ्ट ने जब जुपिटर के मैग्नेटिक फील्ड में एंटर किया था तो उसने वहां की एनर्जी से निकलने वाली आवाज कैप्चर की थी। और उसी स्पेसक्राफ्ट ने जुपिटर के सबसे बड़े मून गैनीमीड का भी साउंड रिकॉर्ड किया था। सैटर्न। कैसिनी मिशन ने 2017 में सैटर्न की ऑर्बिट में जाते हुए वहां की साउंड रिकॉर्ड की थी। जो साउंड आप अब सुनने वाले हो वो असली सैटर्न की आवाज है। यूरेनस की साउंड को नासा के वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट ने रिकॉर्ड किया था और ये साउंड वहां के मैग्नेटिक फील्ड और एनवायरनमेंट से निकलती है। नेपट्यून की आवाज भी वॉयेजर 2 ने कैप्चर की थी। ये साउंड स्पेस में उसके आसपास की एनर्जी से जनरेट होती है। तो आपको इनमें से सबसे अजीब और इंटरेस्टिंग साउंड कौन से प्लैनेट की लगी? नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा लो ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे क्यूरियस।